बकरी और गाय दोनों एक ही घर में रहती थीं। बकरी हर दिन बहुत सारा दूध देती थी, लेकिन गाय दूध नहीं देती थी। यह देखकर मालिक को गुस्सा आ गया और उसने गाय को डंडे से मारकर घर से निकाल दिया। बेचारी गाय अपनी आंखों में आंसू लिए रोने लगी और जंगल की ओर चल पड़ी। कुछ दूर जाने के बाद उसकी मुलाकात एक ऊंट से हुई। गाय ने ऊंट को अपनी पूरी कहानी सुनाई। ऊंट ने हमदर्दी से गाय को एक खास पाउडर दिया और कहा, इसे पी लो, तुम भी दूध देना शुरू कर दोगी। गाय ने वह पाउडर पी लिया और चमत्कारिक रूप से वह भी बहुत सारा दूध देने लगी। लेकिन फिर भी गाय रोने लगी, क्योंकि अभी तक किसी ने इस लाइक और सब्सक्राइबर नहीं किया।